السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. احبابِ گرامِ اکرام، اللہ رب العزت کا بڑے حد و حساب احسان ہے ہم سب پر کہ اس نے ہمیں اپنی زندگی میں سے چند لمحات مسجد کے اندر اللہ کے گھر میں بتانے نصیب فرمائے ہیں. اور آپ تمام احباب کا یہ حوصلہ ہے کہ آپ ابھی تک پورے ہوش و حواس کے ساتھ جاگ رہے ہیں اور خطبہ کو سن رہے ہیں. مجھ سے پہلے جماعت کے کبار خطبہ خطاب کر چکے، ترتیب کچھ الٹ گئی. میری گفتگو عام طور پر اردو میں اور سادہ انداز میں ہوا کرتی ہے، لیکن جذبات کو گرمانے والے اور آپ کے جوش اور بلبلے کو ابھارنے والے وہ خطبہ تو پہلے گفتگو فرما چکے. اب میرا ایک مشورہ ہے، صرف وہ لوگ بیٹھے جو بات سننا چاہتے ہیں، جو بین یقظہ و نوم ہیں تو خدا کے لیے اپنی نیند خراب نہ کریں، آپ جا کر سو جائیے. جو جاگو میٹی میں، جیسے وہ یہ پنجابی کا لفظ ہے، جاگو میٹی میں ہیں جو، وہ اپنی نیند خراب نہیں کریں. میرا کھلا مشورہ ہے، مجھے اس سے انشاءاللہ کوئی حرف نہیں آنے والا. جو لوگ آدھے جاگ رہے ہیں آدھے سو رہے ہیں وہ مکمل طور پر جا کے سو جائیں تاکہ نیند پوری ہو اور صبح آپ اپنے کام کاج میں محنت لگ جائیں. اور جو بیٹھنا چاہتے ہیں وہ پورے شعور کے ساتھ اور پورے جاگ کر بیٹھیں. نہ کہ میں اپنی چند باتیں انشاءاللہ کوشش کروں گا مختصر وقت میں، آپ کا زیادہ وقت نہیں ہوں، مختصر وقت میں چند باتیں آپ کے سامنے جو ہے وہ پیش کروں گا. میرا خیال بیٹھے ہیں سب لوگ، اللہ آپ کو ڈھیروں برکتیں عطا فرمائے. احباب گرامی قدر، پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے اس بات کی بڑی خوشی ہے کہ یہ مدرسہ جو طالبات کے لیے بنایا گیا ہے اور اس میں بیسیوں سینکڑوں طالبات دینی تعلیم حاصل کر رہی ہیں، مجھے یہ موقع فراہم کیا گیا کہ میں اس موقع پر
अपनी कुछ गुजारिशात आपके सामने पेश कर सकूं, ये मेरे लिए एक एहसास है। और मुझे कहा भी यही गया है कि आपने इसी हवाले से जो है कोई बात करना है, तो मेरी कोशिश होगी कि मैं अपनी चंद बातें अपनी बेटियों के साथ, अपनी बहनों के साथ जो खास तौर पर इस मदरसा में तालीम हासिल करती हैं, और आप भाइयों के सामने कि हर घर में बेटियां हैं, बहनें हैं, उन तक आपके जरिए से बात पहुंच जाए। तो सबसे पहली बात इस सिलसिले में यह है कि आज की माएं जो डॉक्टर्स और इंजीनियर्स पैदा करती हैं, बच्चों को तालीम पर लगाना बैठाना माओं का काम है, सुबह तैयार करके स्कूल भेजना माओं का काम है, उनके लिबास और वर्दी का ख्याल रखना ये माओं का काम है, उनको बाकायदा ट्यूशन के लिए भेजना और उनके होमवर्क चेक करना माएं कर रही हैं। अल्लाह की कसम वो माएं जो अपने घरानों में डॉक्टर्स और इंजीनियर्स पैदा कर सकती हैं, वो इमाम बुखारी भी पैदा कर सकती है। बात ये है, मैं अपने पीछे फिक्र और सोच और अकीदा क्या रखती है, मां का जो अकीदा है वही औलाद में आएगा, मां का जो नजरिया है वही औलाद में आएगा, और फिर इसी तरह ये एक मुआशरा डेवलप होगा और एक तहजीब वजूद में आएगी। गोया इस सारे के सारे निजाम के पीछे जो किरदार है वो माओं का किरदार है। तो मैं सलाम पेश करता हूं उन माओं को, उन बहनों को, वो माए जो अपने बच्चों को दीनी तालीम दिला रही हैं, दीनी तरबियत कर रही हैं, और उन बहनों को जो अपने छोटे भाइयों को और छोटी बहनों को दीन के लिए जो है वो तैयार कर रही हैं। अल्लाहु अकबर कबीरा, ये दीन किस कदर अहम है। अल्लाहु अकबर, हमारी दुनिया और आखिरत की निजात अल्लाह की कसम इसी दीन की बदौलत है। तीन बातें खास तौर पर मैं आपके सामने अर्ज करना चाहता हूं। इल्म वो होता है जो अपने अंदर तीन बातें जरूर रखता हो, वरना वो इल्म नहीं है, वो फुनून है। पहली बात क्या, वो इल्म हासिल करने के बाद इंसान के दिल में अल्लाह रब्बुल इज्जत का तआल्लुक, उसकी मोहब्बत, उसका जलाल, उसकी खशियत, उसका रोह इंसान के दिल में पैदा हो जाए। और अगर मैं ये कहूं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आसमान और जमीनों के वो तकलीफ भी इस वजह से किया है कि लोगों को खालिक कायनात का शऊर हो, अल्लाह का तआल्लुक हासिल हो, तो ये गलत नहीं होगा। क्यों, मेरा मुस्तदल दो बातें, एक तो सूरह तलाक की आखिरी आयत, फरमाया अल्लाह अल्लज़ी खलक सबअ समावात व मिन अल-अर्ض मिस्लहुन, अल्लाह वो है जिसने सात आसमानों को तकलीफ किया और उसी जैसी जमीनें यानी सात जमीनें तकलीफ फरमाई, और इनके दरमियान अल्लाह रब्बुल इज्जत अपना अमर, अपने फैसले, अपना हुक्म नाज़िल कर रहा है। ये सब क्यों, आसमान जमीन क्यों तकलीफ की है, और इन पे अल्लाह का अमर क्यों जारी,
कैसी है उसकी वजाहत आयत के अगले हिस्से में फरमाई, लिताअलमू, ताकि तुम इल्म हासिल करो, ताकि तुम्हें तारुफ हासिल हो, अन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, कि अल्लाह हर चीज पर कादिर है, व अन्नल्लाह कद अहाता बिकुल्ली शैइन इल्मा, और अल्लाह रब्बुल इज्जत के इल्म में हर चीज का इहाता कर रहा है। और दूसरी बात, वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून, इसकी एक तफसीर की गई है, ऐ लियअरिफून, यानी जिन्नों और इंसानों को तकलीफ भी इस वजह से किया है ताकि वो मेरी इबादत करें, यानी मेरा तआल्लुक हासिल करें और मेरी इबादत हासिल करें। तो वो इल्म, अगर आप अहबाब की तवज्जो मेरी तरफ है तो मैं आपके सामने ये बात रखना चाहता हूं, इल्म वो है जो इंसान को खुदा से जोड़ता है, इंसान के दिल में अल्लाह की मोहब्बत और मारिफत पैदा करता है। दूसरी बात, इल्म वो है जो इंसान पर अपनी हकीकत खोले, मैं क्या हूं, मैं कौन हूं, कहां से आया हूं, जाना कहां है, मुझे क्यों तकलीफ किया गया है। नबी अलैहिस्सलाम की एक हदीस मुबारक इस पे कतरे ज़ोर है, लेकिन मफ़हूम जो है वो बिल्कुल दुरुस्त है। बिसल अब्दु अब्दुन, सबसे बुरा है वो शख्स, सबसे बुरा है वो शख्स, नसी अल मुब्तदा वल मुंतहा, जो अपनी इब्तिदा भी भूल गया और इंतहा भी भूल गया। बिसल अब्दु अब्दुन सहा वलहा, वो बंदा बड़ा ही बुरा है, बहुत ही बुरा है वो शख्स जिसने गफलत की जिंदगी बसर की और लहवो लाभ में पड़ा रहा, कि दुनिया के खेल कूद में लगा रहा और अपनी इब्तिदा को भी भूल गया और इंतहा को भी भूल गया। तो इल्म वो है जो इंसान पर अपनी हकीकत खोले। और तीसरी बात, इल्म वो है जो इंसान को उसकी मंजिल का तारुफ करवाए, जाना कहां है, वो कौन सी जगह है जहां मैंने पहुंचना है, वहां मिलेगा क्या, वहां कामयाबी का मियाद क्या है। तो अहबाबे करामी कदर, जन्नत और जहन्नम का तारुफ हासिल करना ये इल्म की बुनियाद है। तो वो इल्म जिसके अंदर इंसान को उसकी हकीकी मंजिल, जहां हमेशा हमेशा रहना है, हमेशा हमेशा रहना है, जहां मौत को भी मौत जो है आ जाएगी और इंसान को उससे भागने का कोई चारा नहीं होगा, या जन्नत है या जहन्नम। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक दफा घर से तशरीफ लाए, लोगों के दरमियान फरमाते हैं, खुज़ू जन्नतकुम, खुज़ू जन्नतकुम, अपनी अपनी ढाल थाम लो, अपनी ढाल पकड़ लो। क़ालु अमिन अदुम मिन हज़र, सहाबा करते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुश्मन आ गया है कोई, क्या फरमा रहे हैं, अपनी ढाल पकड़ लो। ढाल समझ रहे हैं क्या, आपकी लोहे की एक बहुत बड़ी जो है वो एक हथियार जो हाथ में दुश्मन का वार रोकने के लिए पकड़ा जाता है। फरमाया अपनी ढालें थाम लो। पूछा क्या दुश्मन आ गया है, फरमाया नहीं, खुज़ू जन्नतकुम मिन नार, जहन्नम से अपनी ढाल कर लो, जहन्नम से ढाल कर। फरमाया कैसे, फरमाया तुम कहो सुभानअल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह फइन्नहुन्ना मुस्तक़रिमातिन व मुस्तग़फिरातिन व मुंजियातिन। ये वो कलिमात हैं जो कयामत के दिन इंसान के सामने आगे आगे होंगे, उसका पीछे से जो है तहफ्फुज़ कर रहे होंगे। ये कलिमात हैं निजात देने वाले, ये कलिमात हैं ढाल, ये कलिमात इख्तियार कर लो ताकि जहन्नम से तुम्हारी ढाल हो जाए।
नबी अलैहिस्सलाम को सबसे ज्यादा फिक्र ये थी जहन्नम से बच जाए, मेरी उम्मत जो है वो जहन्नम से बच जाए। इस फिक्र के साथ नबी अलैहिस्सलाम ने लोगों को जो है वो दीन की बातें बतलाई और दीन की हकीकत तक जो है वो लोगों को सबको तारुफ करवाया। तो हमारे ग्रामी कर हर को इल्म जो ये तीन बातें अपने अंदर रखता है वो इल्म है। अगर कोई इल्म आपको अल्लाह का तारुफ नहीं करवा रहा, आपको अपनी जात का तारुफ नहीं करवा रहा, आपको मंजिल का तारुफ नहीं करवा रहा, अल्लाह की कसम वो इल्म नहीं है, वो फन है। जब इस उसूल को हमने समझ लिया, अब आइए हम परख लें अपनी सारी जिंदगी को कि हम अपने बच्चों को किस तरह का इल्म दे रहे हैं। हमारे बच्चे जिन यूनिवर्सिटियों में पढ़ रहे हैं वो किस तरह का इल्म हासिल कर रहे हैं, क्या वो इल्म कहलाने के काबिल भी है या नहीं। हाँ, साइंस का अगर इल्म हासिल कर रहे हैं, अगर वो फुनून भी हासिल कर रहे हैं, लेकिन उसके अंदर अपनी सोच के बिना पर ये तीनों चीजें कहीं ना कहीं पैदा हो जाए, ये उलूम और फुनून का हासिल करना भी इंशाल्लाह इबादत हो जाएगा। अल्लाहु अकबर कबीरा। और खासतौर पर ख्वातीन इल्म की तहसील में मर्दों के बराबर है, बराबर है। मुहद्दिसीन ने कोई फर्क नहीं किया कि ये खातून है तो हमें हदीस नहीं लेनी, ये मर्द है तो हदीस लेनी है। आपको यहां जनाबे अली बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायतें मिलेंगी, वहां सैयदा आयशा की रिवायतें भी मिलेंगी रज़ियल्लाहु अन्हु। मुहद्दिसीन ने कोई फर्क नहीं किया उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु या सैयदा हफ्सा के दरमियान, मुहद्दिसीन ने कोई फर्क नहीं किया ये जनाबे अबू हुरैरा है या उम्मे शिबान है, मुहद्दिसीन ने कोई फर्क नहीं किया ये जनाबे अब्दुल्लाह इब्न मसूद है रज़ियल्लाहु अन्हु, क्या ये सैयदा उमामा है। मैं अर्ज कर रहा था इल्म की तहसील में मर्दों और औरतों का कोई फर्क नहीं है, और अल्लाह की कसम ये फर्क मिटा दीजिए अपने घरों से। जितना बेटे का हक है तालीम हासिल करने का उतना हक बेटी का भी है, बराबर का कोई फर्क नहीं है। सईद आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा ये छह बड़े मुहद्दिसीन में सईद आयशा सिद्दीका का नाम है। सात मुफ्तियान की फहरिस्त अगर आप उठाएं तो आपको सईद आयशा सिद्दीका का नाम मिलेगा रज़ियल्लाहु ताला। वो कौन कौन सी हिकमतें हैं जो दीन के अंदर मौजूद है नबी अलैहिस्सलाम ने कम सीने में इनसे शादी शायद इसी वजह से की कि ये दीन की ज्यादा मालूमत और ज्यादा इल्म हासिल कर सके और खवातीन के अंदर काम कर सके। तो खवातीन को इल्म के हासिल करने के लिए मर्दों के बराबर हुकूक हासिल, नहीं पीछे रहना चाहिए खवातीन को। लेकिन ये देखें कि वो जो इल्म हासिल कर रही है क्या वाकई वो इल्म है, क्यों इनका असल काम तो घर की तरबियत, घर को संभालना है, यानी बच्चों को अल्लाह रब्बुल इज्जत का तारुफ करवाना, बच्चों पर उनकी हकीकत खोलना, बच्चों को आखिरत का तारुफ करवाना, ये हकीकत में जो है वो खवातीन का काम है। तो जो वो तालीम हासिल कर रहे हैं उन्हें देखना चाहिए क्या इस तालीम में ये तीनों बातें मौजूद हैं या नहीं। सईद आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला सिर्फ यही नहीं कि वो फतवे दिया करती थी, इस्तिबातात किया करती थी, वो फिक्र की बहुत बड़ी आलिमा थी, बल्कि सहाबा के फतवे पर इस्तिदराज किया करती थी, सहाबा के फतावा पर अपना फतवा दिया करती थी, बताया करती थी कि फलां सहाबी का ये मतलब है, उन्होंने ये गलती की है इसके अंदर। इमाम सियुती ने बकायदा इस पर किताब लिखी अल इसाबा फीमा इस्तदरकत आयशतु अला सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हा, अल इसाबा के नाम से जो ये किताब लिखी सीरत आयशा जो कि सैयद सलमान नदवी रहमतुल्लाह की है, उसके अंदर उन्होंने इसका पूरा तर्जुमा जो है वो शामिल कर दिया
हजरत आयशा की सीरत है, तो उन्होंने ये लिखा है कौन कौन से बड़े बड़े मकाम हैं जहां सैयद आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा ने दीगर सहाबा से इख्तलाफ किया और उनको बताया कि फलाना दलील के तहत तुम्हारी बात गलत है और सही बात ये। और मदीना के अंदर सैयद आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा का बकायदा हल्का लगा करता था, जहां सहाबा के दीगर बड़े बड़े हल्के मशहूर हैं, हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद का हल्का, हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर का हल्का, हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास का हल्का, हजरत अबू मूसा अशरी का हल्का, दीगर किबार जो है वो सहाबा के हल्के लगा करते थे, वहां सैयद आयशा सिद्दीका का हल्का वो कैसे लगा करता था? अल्लाह अकबर। आप फजर के बाद जिक्र असगार में मशगूल हो जाती और इशराक तक जिक्र अज़कार में, दुआ में, तिलावत में मशगूल रहती, उसके बाद घर के काम काज निपटा के अपने घर में एक तरफ जो है वो पर्दा लटका देती और दरवाजा खोल देती। जब दरवाजा खुल जाता तो लोगों को पता चल जाता कि सैयद आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा पर्दे के पीछे तशरीफ फरमा है। अब जिस भी किसी ने आना, कोई सवाल पूछना है, कोई बात पूछनी है, तो वो दरवाजे से दाखिल होता, इजाजत तलब करता और सैयद आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा से पर्दे के पीछे से जो है वो सवाल करता और जोहर तक ये नशिस्तें होती, जोहर तक नशिस्तें होती और नबी अलैहिस्सलाम के वफात के बाद 40 साल तक सैयद आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा ये फरीजा सर अंजाम देती रही है। 40 साल तक बड़े बड़े सहाबा हजरत आयशा सिद्दीका के शागिर्द थे और जब हज का मौसम आता तो हज के मौसम में सबसे बड़ा इल्मी हल्का जो लगता था वो सैयद आयशा सिद्दीका के खेमे के अंदर लगता था। अल्लाह अकबर। और सैयद आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा हजरत अब्दुल्लाह बिन जुबैर और हजरत उरवा बिन जुबैर, ये दोनों हजरत आयशा सिद्दीका के भांजे, इन्होंने हजरत आयशा सिद्दीका की मां जो है वो परवरिश पाई। और हजरत अब्दुल्लाह बिन जुबैर रजी अल्लाह अन्हु जब खिलाफत इनके हाथ में आई और अमीरुल मोमिनीन बने, इससे पहले भी बड़ी खिदमत किया करते थे लेकिन इसके बाद जो है वो खिदमत बढ़ा दी। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा का एक दफा 1,00,000 दिरहम भेजे, 1,00,000 दिरहम, और सैयद आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा आपकी और मेरी मां शाम तक सारा माल जो बोरी भर के आया था अपनी एक दूसरी शागिर्दा से जो है वो कहती है ये फुलां मिस्कीन के घर दे आओ, फुलां यतीम के घर दे आओ, फुलां हमसाये को दे आओ, फुलां गरीब है उसको दे आओ, शाम तक सारा माल जो है अल्लाह के राह में जहाद करते। रोजे से थी, शाम जब इफ्तारी का वक्त हुआ शागिर्दा ने पूछा अम्मा जी कोई 10-15 दिरहम हम रख लेते तो कुछ खजूरें आ जाती, हम खजूरें से इफ्तार कर लेते। फरमाती है कोई बात नहीं, हम पानी से इफ्तार कर लेते। हजरत अब्दुल्लाह बिन जुबैर रजी अल्लाह अन्हु को जब ये बात पता चली तो फरमाते हैं मैं आइंदा से अपनी खाला जान को जरूर रोकूंगा इस बात से कि आप जो है जितना भी माल आता है लोग आपकी तरफ जो है वो भेजते हैं खराब कर देती है, अपने पास जो है वो कुछ भी नहीं रखते, मैं जरूर रोकूंगा। सैयद आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा को जब ये बात पता चली सख्त नाला हुई, सख्त नाराज हुई और फरमाया कि अब मुझसे कलाम नहीं करना और घर में दाखिल होने पर पाबंदी लगा दी। जब हजरत अब्दुल्लाह बिन जुबैर को ये बात पता चली अमीरुल मोमिनीन वक्त के आगे
बड़ा परेशान हुए। उम्मुल मोमिनीन तो है ही, खाला भी है, मां के दर्जे में है। अब बार बार जो है वो पैगाम पहुंचाया, मैं मिलना चाहता, मैं मांग चाहता हूं, मैं नहीं, मैं कभी कलाम नहीं करूंगी तुमसे। और कसम उठा ली, इस बात पर कसम उठा ली कि मैं कलाम नहीं करूंगा। अब हजरत अब्दुल्लाह बिन जुबैर रजी अल्लाह अन्हु ने बाकी अस्हाब से मशवरा किया कि मेरे लिए थोड़ी परेशानी कौन सूरत हाल है, अम्मा आयशा मुझसे नाराज है, मोमिनीन की मां और मेरी खाला और खाला बन जो है वो मिसले मां ही होती हैं, और फिर इन्हें पाला पोसा भी। उन्होंने कहा क्या जो है वो मैं तदबीर इख्तियार करूँ, तो किसी ने कहा कि बनू नजार से जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ननिहाल खानदान है बनू नजार, उनसे जो है कुछ दो अफराद, दो चार अफराद आपको मिल जाए तो वो आपकी सिफारिश करें तो बात बन सकती है, क्योंकि सैयदा आयशा सिद्दीका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ननिहाल से बहुत प्यार करती है। हजरत बिशर बिन मकरमा और एक और जो है वो सहाबी हजरत अब्दुल्लाह बिन जुबैर, इनके साथ जो है वो दरवाजे पर तशरीफ लाए, इन्होंने जो है वो दस्तक दी, पूछा कौन है, बताया कि बनू नजार से मिस्र हूं और मेरे साथ कुछ और लोग हैं, अंदर दाखिले की इजाजत चाहता हूं। फरमाया ना आ जाइए। पूछते हैं कि सिर्फ मैं ही नहीं, मेरे साथ कुछ और लोग भी हैं, हम सभी आ जाए। इस हीले के साथ हजरत अब्दुल्लाह बिन जुबैर की इजाजत हुई, हमारे साथ कुछ और लोग भी हैं वो भी आ जाए। और सैयदा आयशा सिद्दीका के पांव में पड़ गए और रोने लगे, अल्लाह। और सगे मां बाप का क्या मुकाम और रुतबा है, ये तो खाला थी। अल्लाह हमारे हाल पर रहम फरमाए, और जिनके वालिदैन उनसे नाराज हैं अल्लाह हमें ये तौफीक दे कि पांव पकड़कर वालिदैन को राजी करें, जैसे कैसे हो वालिदैन नाराज ना हो, वालिदैन कभी नाराज ना हो। इंसान को अपने दीन की, अपने ईमान की फिक्र कर जानी चाहिए अगर वालिदैन नाराज हो। अल्लाह। तो सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा ने फिर जो है वो कसम का कफारा अदा किया और हजरत अब्दुल्लाह बिन जुबैर जो है वो माफ कर दिया। तो जो उर्वा बिन जुबैर है वो फरमाते हैं सैयदा आयशा सिद्दीका के बारे में कि मैंने कुरान मजीद का नसब का, विरासत का, शेर और अदब का कोई और आलिम नहीं देखा जो सैयदा आयशा सिद्दीका से बढ़कर। आज हमारी माओ बहनों को भी जो है ये उलूम और फनून आने चाहिए। लोग पूछते हैं निसाब क्या होगा, मैं ये अर्ज करता हूं निसाब वही होगा जो सैयदा आयशा सिद्दीका का निसाब, वो कुरान भी जानती हैं, विरासत भी जानती हैं, फिक्र के गहरे मसाइल भी जानती हैं, नसल के इल्म भी है, शेर और अदब का इल्म भी है। तो ये निसाब है जो आज हमारे इदारों में और हमारे मदरसों में होना चाहिए। चले ये तो गवाही है शागिर्द की और भांजे की, शागिर्द अपने उस्ताद के बारे में अच्छी गवाही तो है वो देगा ही, लेकिन मैं एक गवाही सैयदना अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु के लिए आपके सामने पेश करता हूं। फरमाते हैं मा अश्कला अलैना सहाबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्ला वजदना फीही इंतहा इल्मा। असहाबे मोहम्मद पर, हम पर, असहाबे मोहम्मद पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी कोई मसला मुश्किल हुआ
बात समझ नहीं आ रही, कोई से बात में, कोई से तफहीम में, कोई से इस्तिदराक में, कोई किसी भी अतबार से कोई मसला है। जब भी असहाबे मोहम्मद को कोई मसला हुआ तो हमने सईदा आयशा सिद्दीका के पास जो है वो मसला जाकर हल कर लिया, हमें उनके पास जरूर इस बारे में कोई ना कोई जो है वो हासिल हुआ। आपने हमारी बहुत सी गुत्थियां सुलझाई। और फिर खैरुल कुरून में कैसी कैसी खवातीन थी, अल्लाह हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु खुतबा दिया जुमे का और ऐलान कर दिया कि लोगों ने जो है वो बेतहाशा हक नहर रखने शुरू कर दिए हैं, आइंदा पाबंदी कर दूंगा, आइंदा इस बात की पाबंदी होगी 400 दिरहम से ज्यादा कोई हक नहर ना रखे। आपने कहा नाफिल हो गया, कानून बन गया, अमीरुल मोमिनीन थे। अच्छा, जब ये नाफिल हो गया आप वापिस हुए, रास्ते में जाते हुए इमरातुन कुरैशिया, कुरैशी खातून, उसका नाम जिक्र नहीं हुआ किताबों में, एक आम खातून वो हजरत उमर के सामने आकर खड़ी हुई। या अमीरुल मोमिनीन, आपने ये फरमाया है कि 400 दिनों तक हक महर होगा, मैं हां। आपने नाफिज कर दिया, मैं हां। फरमाया आप कैसे जो है हमें 400 दिनों तक महदूद कर सकते हैं जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें इस बात की इजाजत दी है। मैं कहां इजाजत दी, कुरान मजीद में, कुरान मजीद ने इजाजत दी है, कहां इजाजत दी है। मैं क्या आपने ये कुरान मजीद की आयत नहीं पढ़ी, आ गई तुम इहदा हुन्ना खिंजार, कि तुमने जो है वो उसमें से किसी खातून को जो है वो खजाना भर के, खिंजार का लफ्ज है, एक खजाना, एक ढेर बड़ा माल दिया है हक महर में, तो तुम उसे ले नहीं सकते। जब कुरान ढेर कह रहा है, इंतजार का लफ्ज बोल रहा है, आप कौन होते हैं 400 दिन पर महदूद करने वाले। सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में अहले इल्म ने लिखा है, कान वक्काफन इंदल कुरान, वो कुरान मजीद पर ठहर जाने वाले थे, यानी तब तक आगे भी बढ़ते थे जब बात समझ ना आ जाए, उसे उस पर अमल ना कर लें। जब ये बात समझ आई, ओहो मैं तो गलती कर रहा हूं, फौरन पढ़ गए, अगले जुमे का इंतजार नहीं किया कि चलो गलती हो गई, अगले जुमे जो है वो अब बात लोगों को बता दो, फौरन पढ़ गए, जितने लोग मौजूद थे तमाम इकट्ठे हो जाओ, जमा हो जाओ। इमरातुन असाबत व अक्ता रजुल, बंदे से गलती हो गई, औरत जो है वो हक को पहुंच गई, औरत हक को पहुंच गई। आज की खवातीन को भी इतना गहरा इल्म होना चाहिए कि वो अगर अपने घर में, अपने खानदान में, माहौल मुआशरे में, कानून में किसी तरह के सुकम देखती हैं जो कुरान और हदीस के मुखालिफ हैं, तो डंडे की चोट पर तमाम तर आदाब और अखलाक को मजबूत रखते हुए उनके सामने दीन पेश कर, अल्लाह अकबर। और इसी तरह इमाम शाफी रहमतुल्लाह की वालिदा बहुत बड़ी आलिमा थी, आपके इल्म में है इमाम शाफी जो है वो आयमा अरबा में से एक है, बहुत बड़े इमाम। आपकी वालिदा मोहतरमा एक दफा काजी के सामने गवाही देने के लिए पेश हुई, और आपके इल्म में है कि कुरान मजीद ने ये उसूल दिया कि गवाही दो मर्दों की होगी, और अगर दो मर्द ना हो फ़ाइलन, अगर दो मर्द नहीं है तो एक मर्द और दो है, इनकी गवाही हो मिम्मन कर दो। तो जब इन दोनों की, दो एक मर्द की गवाही हो गई और दो खवातीन की गवाही काजी ने दी, तो बाद में काजी कहने लगा, नहीं मैं इन दोनों से अलग अलग जो है वो गवाही दूंगा। एक इनसे कहने लगा, अम्मा जान आप उधर बैठ जाए,
पहले मैं इसकी गवाही लूंगा और फिर उसके बाद आपकी गवाही लूंगा। मुमकिन है एक बात जो है वो कि आप गवाहियों में इख्तलाफ हो तो गवाही जो है वो दुरुस्त ना हो, मर्द की गवाही हो ले चुके फरमाती नहीं मैं ऐसा नहीं करने दूंगी। आप ऐसा क्यों नहीं कर रहे थे? क्योंकि कुरान मजीद मुझे इजाजत देता है। आप कुरान मजीद के खिलाफ जा रहे हैं, इतनी जुर्रत वक्त के काजी के सामने खड़े होकर कह रहे हैं आप कुरान के खिलाफ जा रहे हैं, ऐसे कैसे खिलाफ जा रहे हैं? कहती है ये तो कुरान ने इजाजत दी है, अगर एक भूल जाए तो दूसरी उसे याद दिला दे, दूसरी भूल जाए तो उसे पहली याद दिला देगी, लिहाजा दो औरतों की गवाही एक मर्द के पास होना। आप हमें अलग अलग नहीं कर सकते, सब गहराई से था। ऐसी जो है वो बात जो काजी से को समझ नहीं आई और इमाम शाफी रहमतुल्लाह की वालदा जो है वो समझ बता देंगे कि आप हमें अलग नहीं कर सकते, इकट्ठी गवाही होगी। एक अगर कोई गलती कर एक दूसरी याद करवाए, दूसरी जो है वो उसके सामने बात हक बात जो है उसके साथ रखेगी उसके सामने। अल्लाह अकबर। और इसी तरह बेशुमार जो है वो खवातीन का तज़किरा मिलता है। आज के दौर में ऑक्सफोर्ड सेंटर ऑफ इस्लामिक स्टडीज लंदन के अंदर, इंग्लैंड के अंदर इस पर बाकायदा पीएचडी हुई और एक साहिब ने किताब लिखी है अल बका फी अखबार निसा, पिछली 14 सदियों 8,000 के करीब मुहद्दिसात वो खवातीन जिन्होंने रिवायत ली और आगे हदीस रिवायत की, 8,000 खवातीन का तस्करा उसमें किया गया, उनके हालात कलम बंद किए गए 40 जिल्दों पर यह किताब, हर जिल्द को 500-500 सफ़े की जिल्द है। ये हाल ही में जो है वो कुछ अर्सा कबल लिखी गई। 8,000 के करीब खवातीन का जिक्र और हर खातून अपने अंदर जो है अनोखा शौक रखती है और गहरा इल्म रखती है। इमाम मालिक रहमतुल्लाह की बेटी दरवाजे के पीछे बैठा करती थी, आपका हल्का लगता है लोग सामने आते हैं हदीस पढ़ते हैं आप सुन रहे हैं और लोग की गलतियां निकाल रहे हैं, पीछे पर्दे में बैठी बेटी भी पढ़ रही है। कभी यूं होता कि पढ़ने वाला शागिर्द गलती करता उस्ताद साहब गलती नहीं निकाल सके, किसी और ध्यान रखे हैं कभी और मसला है वो पीछे से तपाई थप तपाती गलती हो गई है। इस रावी के अंदर, इसके शेख के अंदर, इसके शागिर्द में, इस हदीस के मदद में गलती हो गई है। जुबान से तो नहीं कहती लेकिन तपाई थप तपा देती गलती कर रहा है ये पढ़ने वाला। तो खवातीन को ऐसा गहरा इल्म जो है वो हासिल करना है। अल्लाह अकबर। तो इस दुआ के साथ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें कुरान और सुन्नत का फहम अता फरमाए और हम अपनी माँ बहनों को बेटियों को दीन का इल्म जो है वो दे सके और ये माएँ बहने आगे जो है वो अपनी औलादों को खालिस इल्म को पहुंचा सकें और एक माहौल और एक माशरा और एक तहजीब जो दीनी हो और रूहानी अपने अंदर जो है वो एक कैफियत रखती हो और खुदा खौफी का जज्बा और आखिरत की फिक्र जो है वो बच्चों के अंदर मौजूद हो, ये लेकर जो है एक नई तहजीब वजूद में आए। आइए हम ये अहद लेकर यहाँ से जाएं कि हमने अपनी बेटियों को अपनी बहनों को ये तालीम दिलवानी है जो कुरान की तालीम है और नबी अलैहिस्सलाम के फरमान की तालीम। यकीनन तैयार है हम लोग, यकीनन तैयार है हम लोग। मैं हाथ करवा खड़े करवा के वादे तो नहीं दूंगा लेकिन एक छोटा सा इरादा आप अपने अंदर जरूर बांध लें कि मुझे
तबलीगी जमात वाले क्या कर सकते हैं कि इससे जो है वो इरादे का ही सवाब हो जाए, लेकिन ये महज एक इरादा नहीं, ये पुख्ता इरादा है कि हम खुद भी दीन का इल्म हासिल करेंगे और अपनी खवातीन को भी जो है वो ये इल्म देंगे। अल्लाह से बोले सिर्फ हमें दुनिया और आखिरत की सआदतें और भलाइयां अता फरमाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत दीन का फहम अता फरमाए और अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें नबी अलैहिस्सलाम की शफाअत से बहरमंद फरमाए और जन्नत में आपका साथ नसीब फरमाए। अकूलु कौली हाज़ा अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुमिनीन वल मुमिनात व मा अलैना इल्ला